अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वाह, आप तो लाइसेंस फारिग था तो मैं दुकान पे आ गया था। मैंने कहा चलो जैन की दुकान पे, मैं जैन की दुकान पे आके बैठते कुछ क्या कर रहा है जैन। ये देवा मिस्त्री है, ये जो है ना, ये मिस्त्री है देवा, होशियार मानू है ये। नहीं, ये बहुत अच्छा बंदा है ये देवा। शादी ये इसके शादी भी है ना, लेकिन इसने हमें मिठाई नहीं खिलाई। और ये मल्ली उस्ताद है। उस्ताद का उस्ताद क्या है? मल्ली तो बहरहाल ये है। तो मैं दुकान पे आया था, मैंने कहा चलो ब्लॉग बना लेते हैं। और जाके फारिग मल्ली कुछ कहना चाहोगे अपने बारे में? मल्ली कुछ अपने ख्यालात के बारे में। मल्ली जो है वो शर्मा रहे हैं। ये देख लो, ये नेट पे मशहूर हो जाएंगे। ये देवा मिस्त्री हैं, गाड़ी का कोई भी काम करवाना हो इनसे करवाना। सही है। आवाज़ आ रही है कि ये क्या करते हैं? तीसरे में घूम, चौथे घूम, पॉइंट वाइल करते हैं। क्या करते हैं? ऐसे करते हैं। देख लो, ये तो मिलो, ये क्या करते थे? नेट पे आएगी हाँ, नेट पे आएगी सब जगह गई है। क्या तीसरे में घूम, चौथे के मुझे तो आता नहीं, तीसरे में घूम। और ये जो है, हाँ चलो, ये गाड़ी बनाते हैं, दोनों मिस्त्री हैं। ये बहुत ज़बरदस्त उस्ताद हैं। क्या है? तीसरे में घूम, चौथे में घूम, क्या है वो? क्या है मल्ली बताओ क्या है? अरे किसको आता होगा? देवा आता है। वो कौन सा उस्ताद है जो क्या नाम वीडियो बनाता है? और छोटे पैकेट में बड़ा धमाका। हाँ, ये दोनों उस्ताद हैं। ये उस्ताद देवा, उस्ताद मल्ली। ये छोटे पैकेट में बड़ा धमाका है। ये पूरी गाड़ी खोल के 15-20 मिनट में बना देते हैं। ये है ना, ऐसी करते थे। क्या मैं कहीं सही बता रहा हूँ ना? ये गिराक आएंगे, फिर ना गिराक आएंगे, बोले 15 दिन में नहीं बनी, 20 दिन में नहीं बनी। एक गाड़ी में 6 बंदे लगते हैं। एक गाड़ी 6 बंदे। ये मल्ली उस्ताद और बिल्कुल रियायत से काम करते हैं। हाँ, रियायत से काम करते हैं। सब्सक्राइब करने कोशिश कर रहा हूँ। हाँ, मल्ली भाग गया। मल्ली को असल में शर्म आ रही है। वो देख रहा है, हाँ, गिराक का रश लग जाएगा। ज़्यादा जो है गिराक उसको पसंद नहीं है, तो 1-2 गिराक हो, कम गिराक हो, ताकि उसको टाइम दे सके, अच्छे से काम कर सके ना। अगर किसी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक किया तो लाइक कर लें। और सब्सक्राइब करो, शेयर करो। देवा लाइक का बोल दो, लाइक सब्सक्राइब कर दो। देवा सब्सक्राइब करो। क्या बोलोगे चैनल को? सब्सक्राइब करो। जो है ना, ये चैनल को सब्सक्राइब करते हैं देखने वाले। कोशिश करेंगे कोई मतलब अच्छी वीडियो बनाते रहेंगे और इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो के साथ। जब तक अपना ख्याल रखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफ़िज़। थैंक यू।